पहले हम इकट्ठा करते हैं। पाइल ड्राइवर, तैयार? पहले हमें इसे भरना होगा। पाइल ड्राइवर, पंप। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। चलिए नींव के लिए लट्ठों को गाड़ते हैं। चलिए जंग ठीक करें। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। हो गया। करने की आवश्यकता है। ड्रॉप साइड ट्रक। अच्छा काम करते रहिए। भरावन, ड्रॉप साइड पंप दबाएं। हुर्रे! चलिए डालने के लिए कंक्रीट बनाते हैं। अब हमें इसे धोकर साफ करने की जरूरत है। ड्रॉप साइड ट्रक। पहले हम इकट्ठा करते हैं। सीमेंट मिक्सर। अच्छा काम करते रहिए। पहले हमें इसे भरना होगा। पंप दबाएं। रुकिए नहीं। चलिए नींव के लिए कंक्रीट डालते हैं। चलिए जंग हटाएं। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। अच्छा काम करते रहिए। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं।